सो गाइस वेलकम टू न्यू वीडियो। और आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले, रिव्यू करने वाले हैं कॉस्ट्यूम पैक की तरफ से आने वाला CBG के 16 फायरफ्लाइज गेमिंग कीबोर्ड की। ये दोस्तों एक मैकेनिकल कीबोर्ड है और मैं बात करूँ यहाँ पे आपको 2021 एडिशन है ये। हालांकि इसके पहले वाला जो एडिशन था उसमें आपको पता है कि वॉबलिंग इशू है और कुछ ऐसा वैसा इशू आ रहा था। फिलहाल इसमें वो सब फिक्स किया गया है और इसमें 20 मिलियन के की स्ट्रोक से यहाँ पे आपको 50 मिलियन का की स्ट्रोक का यहाँ पे वादा किया जा रहा है। तो अच्छा है, नया अपग्रेड है। और साथ साथ इसको खोलेंगे, देखेंगे इसकी परफॉर्मेंस क्या है और गेमिंग वेमिंग सब कुछ टेस्ट करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बोल दूं, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो और अगर पहली बार ये चैनल पे आए हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना क्योंकि ये फ्री है तो जरूर से कर देना। मैं पैसे वैसे तुमसे नहीं मांग रहा हूँ तो जल्दी से कर। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड का बॉक्स और यहाँ पे तुमको देखने को मिल जाएगा CBG के 16 फायरफ्लाइज और यहाँ पे आपको पूरा कीबोर्ड का डिजाइन देखने को मिल जाएगा। पीछे साइड कुछ स्पेक्स लिखे हुए हैं, कुछ चीजें हैं जो कि आपको मैं आगे चल के बताऊंगा। तो जल्दी से बॉक्स को खोल लेते हैं। बॉक्स में तुम्हें ये यूजर मैनुअल मिल जाएगा। हालांकि कई लोग को ये यूजर मैनुअल आई डोंट नो व्हाई क्यों नहीं मिल रही है। इसका मैं आपको ये ऐसे खोल के थोड़ा देर रख देता हूँ ताकि जिसको भी देखना है वो देख सकता है। तो ये रहा हमारा यूजर मैनुअल, मैंने तुम्हें दिखा दिया। और फटाफट चलते हैं इसको बॉक्स में और भी हमारा जो कीबोर्ड है उसे निकाल लेते हैं। तो ये रहा तुम्हारा कीबोर्ड और उसके साथ साथ इसके अलावा बॉक्स में कुछ नहीं देखने को मिलता है, खाली है। तो जैसा कि तुम्हें दिख रहा होगा यहाँ पे आपको 10 कीलेस कीबोर्ड देखने को मिल रहा है। ये हाँ 10 कीलेस है, गेमिंग कीबोर्ड है। तो आपको यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको 10 कीज यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। हालांकि काफी लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाले हैं, लेकिन जो कि GTA 5 या फिर कुछ ऐसे गेम्स खेलते हैं जिनमें उनको आदत पड़ गई है 10 की कीबोर्ड की, तो उन्हें प्रॉब्लम जरूर से होने वाली है। तो भाई पहली बार उठाते ही देखो यहाँ पे आपको वजन का अंदाजा होगा। काफी वेट है इसमें, 750 ग्राम के आसपास इसमें वेट है। अब ऐसा क्यों है, तो इसके ऊपर जो है वो मेटल का सीट है और पीछे साइड प्लास्टिक है। हालांकि मुझे लगता है कि अंदर साइड जरूर इन्होंने कोई मेटल प्लेट लगाई है जिसका वजन बढ़ाने के लिए, ताकि एक प्रीमियम फील हो। देखने में तो काफी चीप जैसा लग रहा है, लेकिन काफी अच्छी क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी लग रही है। वॉबल का भी कोई इशू मुझे इसमें नहीं देखने को मिल रहा है। बटन क्वालिटी के बारे में बोलूं तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक ब्लू स्विचेस मिलेंगे जो कि इस प्राइस रेंज में जस्टिफाई भी करते हैं। इससे ज्यादा आपको कुछ देखने को तो नहीं मिलता। इसमें आपको डेडिकेटेड मल्टीमीडिया बटन्स भी देखने को मिल जाएंगे जो कि FN की से आप यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे विंडोज की लॉक भी देखने को मिलता है, जिसे कोई भी विंडोज का की जो कि गेम खेलते वक्त है आप इसे लॉक कर सकते हो FN प्लस विंडोज की दबा। और तो और यहाँ पे आपको गेमिंग मोड भी देखने को मिलता है। सिंपली FN और 1 दबाना है तो यहाँ पे आपको गेमिंग मोड ऑन हो जाएगा। तो ये भी काफी अच्छा एक मोड है जिससे आप कस्टमाइज कर सकते हो। जो भी आपको बटन यूज करना है सिर्फ उसी की लाइट जलती है। और अच्छी बात तो ये है कि इसमें सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी है। हालांकि तुम्हें दिक्कत होगी इसके सॉफ्टवेयर को ढूंढने के लिए, तो मैंने सिंपली यार नीचे एक लिंक दिया हुआ है, उससे आप डाउनलोड कर सकते हो। इसका सॉफ्टवेयर आपको फटाफट डाउनलोड करके आप यूज कर सकते हो। अब लाइटिंग के बारे में बोलूं तो ये एक फुल RGB लाइटिंग कीबोर्ड है। मतलब कि तुम एक एक की को एकदम अलग कलर से चेंज कर सकते हो। एकदम इंडिविजुअल कीज पे आपको LEDs देखने को मिलेंगी। मतलब कि आपको लाइटिंग अलग अलग कलर, अलग अलग कीज पे आप यूज कर सकते हैं। इसमें आपको 18 मोड देखने को मिलेंगे जो कि लाइटिंग इफेक्ट के हैं। हालांकि बॉक्स पे 11 लिखा है, लेकिन इसमें 18 देके रखे कंपनी ने, मुझे नहीं पता क्यों। और जितने भी इसके शॉर्टकट्स है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिख के दे दूंगा, क्योंकि यार कुछ लोग मंगा रहे हो उनके पास मैनुअल नहीं आ रहा है तो उनको कंफ्यूजन हो रही है। तो डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लेना, उसमें सब कुछ मैंने मेंशन कर दिया है। अब केबल की बात की जाए तो यहाँ पे आपको ब्रेडेड केबल देखने को मिलेंगे। इसकी लेंथ 1.6 मीटर है, तो इजिली कोई भी कैबिनेट के पीछे पहुंचाना हो या फिर लैपटॉप से यूज करना हो तो इजिली यार इतना लेंथ का केबल तो चल जाता है। USB देखा जाए तो यहाँ पे कोई भी गोल्ड प्लेटिंग नहीं देखने को मिलती है। नॉर्मल सी सिल्वर वाली जो होती है वही आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि नॉर्मल यूज में मुझे तो कोई दिक्कत नहीं हुआ। तो जैसा कि मैंने बताया ऊपर साइड मेटल देखने को मिलेगा और नीचे साइड प्लास्टिक देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ आपको पीछे साइड यहाँ पे रबर के ग्रिप्स मिलेंगे जो कि एकदम टेबल पे फिक्स कर देते हैं। और यहाँ पे आपको इंक्लिनेशन देखने को मिल जाता है, जिसे आप ऐसे करके ऐसे इंक्लाइन करके भी चला सकते हो। तो फटाफट से मैं तुम्हें कुछ की फीचर्स बता देता हूँ जिससे तुम्हें आसानी होगा इसको समझने में। तो सबसे पहले मैं तुम्हें बता दूं कि ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है और मैकेनिकल कीबोर्ड का मतलब यार काफी अच्छा है यार। इसमें आपको फील देखने को मिलेगा, एक आवाज देखने को मिलेगी। साथ ही साथ नॉर्मल मेम्ब्रेन वाले कीबोर्ड से ये महंगे भी मिलते हैं और अच्छी क्वालिटी के होते हैं। इसमें तुम्हें ऑटोमेटिक ब्लू स्विचेस देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि तुम यहाँ पे मेंशन देख सकते हो। 50 मिलियन का की स्ट्रोक देखने को मिल जाएगा जो कि पिछले वाले वर्जन में 20 मिलियन था। अब इतने ज्यादा तुम क्लिक कभी करोगे पता नहीं मुझे, मगर दिया है, कंपनी वालों ने दिया है। 1000 हर्ट्ज का कूलिंग रेट है जो कि काफी अच्छा काम करेगा। गेमिंग में तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और तो और इस कीबोर्ड में तुम्हें एंटी घोस्टिंग का फीचर भी देखने को मिलेगा। मतलब कि तुम यार कितने भी कीज दबाओ अनरजिस्टर्ड कीज नहीं जाएंगे, सब रजिस्टर्ड होने वाले। तो अब कंक्लूजन की बात करें तो ये कीबोर्ड जो कि इतने अच्छे क्वालिटी में इतने कम प्राइस में आता है, मैकेनिकल कीबोर्ड है। और जानते हो तुम मैकेनिकल की प्राइसिंग कितनी ज्यादा होती है। हालांकि इससे सस्ते भी कीबोर्ड है मार्केट में जो कि मैकेनिकल है। मुझे पता है तुम सस्तों के लिए ढूंढ रहे हो, लेकिन मुझे लगता है अगर तुम नम पैड से कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, जो कि नंबर पैड होता है जो 10 नंबर का 10 की होता है,
उससे अब तुम कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो। तो ये कीबोर्ड तुम्हारे लिए है, बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन हालांकि कुछ गेम्स होते हैं जैसे कि GTA 5 जैसे कि मैंने बताया, और कुछ और भी गेम्स होते हैं जिसमें तुम्हें प्रॉब्लम हो सकती है, तो उनके लिए बोलूंगा यार सोच समझ के जाना इसकी तरफ। हो सकता है फ्यूचर में कोई दिक्कत दे। बाकी मामलों में काफी अच्छा कीबोर्ड है, ऐसे तुम जा सकते हो। तो बस यही था हमारा कॉस्मिक बाइट CVG के 16 का फायरफ्लाइज का रिव्यू। और तुम्हें अगर वीडियो पसंद आई तो जरूर से लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाते जाना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।